हेलो गाइस, तो आज हमारा प्लानिंग है ले पैलेस जाने के लिए। अब देखते हैं हम लोग जा पाते हैं कि नहीं पाते हैं। चले ले पैलेस। तो आज का हमारा गाइडर ये है ये हमें गाइड कर रहा कहाँ से जाना है ले पैलेस। और ये हमारा टूरिस्ट गाइड है, वो ये लेके जा रहे हैं यहाँ से। और पता नहीं ये कहाँ से लेके जा रहे हैं। देखो ये रास्ता पता नहीं कहाँ लेके जा रहा है। और ये लोग खुद कंफ्यूज कि कहाँ से रास्ता करके देखो। और भी ये गुफा जैसे है, ये देखो तो पहले बार आ रही हूँ इसी ऐसे रास्ता से जहाँ गुफा जैसा। पता नहीं देखते हैं हमारा गाइड अच्छा है कि नहीं है। और ये बोल रहा है कि ये वो रास्ता है जो पहले जमाने में जो राजा होता था यहीं से चलता था। और पहले जमाने में घर का स्ट्रक्चर ऐसे हुआ करता था। अगर हम उसी से रास्ते से आते तो हम ऐसे होता यहीं से आते। अब हमें यहाँ से उधर चढ़ना पड़ेगा ले पैलेस जाने के लिए। यार दौड़ने के पीछे धागा बंद है। ये है लद्दाख का किंग का घर। और पिछले बार भी हमने ऐसे ही संडे को वॉक किया था तो हमारा मैडम बहुत जल्दी थक गया। ये बहुत कुरकुरा रही है। और पहले जमाने में ऐसे हुआ करता था। रेस करो ना फिर। अब ये दोनों थक गए, बोल रहे रेस्ट करेगा तो और ज्यादा थक जाएगा, इससे अच्छा है चलते रहो। और ये देख सकते हैं नेपाल। यार कौन सा बॉर्नवीटा पी के आया पता नहीं। और ये बोल रहे पता नहीं इन लोग दोनों ने क्या कौन सा बॉर्नवीटा पी के आया क्योंकि ये थक रही है। और यहाँ से देख सकते हैं लद्दाख का नज़ारा। वाह यार पहाड़ कितना मस्त लग रहा है। ये हमारा गाइड करने वाला। देखते हैं आज हमारा गाइड हमें अच्छे से गाइड करते कि नहीं करता। नहीं करेगा तो ना इससे जूता के ऊपर पैर रख देगा। बात रखने का रेस्ट करेगा नहीं करेंगे ना मेरे। तो ये और उठाने का तरीका अब स्टार्ट हो रहा है ले पैलेस का एंट्री। लग रहा दोनों का हवा फुस हो गया। नहीं मेरा घर पर अब लग रहा है ये हमारे गाइड को खुद को पता नहीं है, बोल रहा है कि कहाँ से जाना। अब हमारा गाइड फेल हो गया। और इन लोग बर्फ फेंक रहे देखो एक दूसरे को। और नज़ारा वाह कितना सुंदर लगा। हम एक वंडरलैंड में रहते हैं जहाँ की वादियाँ देखो। आज बर्फ पड़ी है सुबह और यहाँ सांस लेना मुश्किल है बस, पर घूमते फिरते रहना चाहिए।
अबे मुझे मत लगाना महंगा सिकिदाते घरी दिदी कमी 지금네 시기들라 갈동난이 요가 지네 요거 갈동날 때 이게 뭐래 이런 데는 시기당스 요요 सो उस दिन उसने वहाँ चढ़वाया हमको आज यहाँ चढ़वाया परसों वहाँ फिर हमने अपना यात्रा फिर से स्टार्ट कर दिया अबे जिंदगी में मस्ती लेना चाहिए क्योंकि हमेशा बोर रहना भी मजा नहीं आता फेंको ना वहां से ये लगा भी नहीं है अब ये गाइडर खुद बोल रहा है कि मैंने कहा लेके आया मुझे खुद ही समझ में नहीं आ रहा टॉयलेट है चलो वापस और देख सकते हैं व्यू बड़ा मजा ये हमारे गाइड ने ना पता नहीं कहाँ गलत रास्ते लेके आई पीछे से लेके आया जहाँ से रास्ता भी नहीं है सिर्फ व्यू देखने के लिए है हमें फिर लौट के यहाँ आना पड़ा क्योंकि जो हमारा गाइड करने वाला था उसने अलग जगह लेके गया है जहाँ से हमें सिर्फ टॉयलेट जाने का रास्ता दिखाई दे रहा है और कुछ नहीं पर व्यू तो अच्छा था बस और कुछ नहीं फाइनली हम रेड पैलेस पहुँच गए पहले बार देख रहे हैं लोकल लोग को भी करना पड़ता है टिकट लोकल को तो नहीं अब हम वापस जा रहे हैं